उत्तराखंड के किसान इन दिनों खरीफ सीजन में बोई गई फसलों को काटने सुखाने का काम कर रहे हैं, जबकि कुछ किसान रबी की बुआई का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन इन किसानों का कहना है कि इस बार बारिश से उनका बहुत नुकसान हुआ है। ये फसल में मतलब 15% फसल रह गई है, खराब हो गई है। मौसम के परिवर्तन के कारण। जैसे अभी हमारा 3-4 बार बेमौसमी बरसात हुई, जिसके कारण ये जो प्रोडक्ट निकलना था उतना नहीं हो, पहले ही वो